उसने खुद को 1000 हीलियम गुब्बारों से बांध लिया और जैसे ही बारिश शुरू हुई वह हवा में उड़ गया। उसे लगभग 600 मील दूर एक कस्बे में उतरना था, लेकिन तूफान तेज हो गया और उसे उड़ाते हुए समंदर के पार ले गया। उसने नेवी को कॉल करके अपनी लोकेशन बताने की कोशिश की, लेकिन उसे जीपीएस चलाना नहीं आता था। कई हफ्तों तक इधर उधर भटकने के बाद आखिरकार वह उतरा ईरा रेडियोस पर, बरेली का नंबर 1 इलेक्ट्रॉनिक स्टोर, जहां आपको मिलेंगे एलईडी टीवी, वॉशिंग मशीन, रेफ्रिजरेटर, ब्लूटूथ स्पीकर और किचन अप्लायंस, वो भी एक ही जगह, भरोसे के साथ। तो देर मत कीजिए, आज ही विजिट करिए ईरा रेडियोस बरेली। क्वालिटी और वैरायटी का परफेक्ट कॉम्बो।